एवरीवन, वेलकम टू माय ज़ोरूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने जा रही है। आज मैं इसके आपको कान साफ़ करके दिखाऊंगी। किटन है स्ट्रे कैट के, पर्शियन किटन के मैंने आगे आपको करके दिखाए हैं। आज मैं स्ट्रे कैट के करके दिखाऊँगी क्योंकि ये बिल्कुल मुख्तलिफ होता है स्ट्रे कैट एज़ कम्पेयर टू पर्शियन कैट। तो अगर आपने इसके कान साफ़ करने हैं तो आपने किस तरीके से करने हैं, क्योंकि इनके अंदर कीड़े पैदा हो जाते हैं जिसकी वजह से ये डल, ये देखिए बिल्कुल थका हुआ है, कोई ये फ्रेश नहीं है। जैसे मैं इसके कान साफ़ करूँगी आपको ये फ्रेश नज़र आने लग जाएगा। चलिए मैं बताती हूँ कि आपने इसको कैसे इसके कान साफ़ करने हैं। उसके लिए आपने सबसे पहले ऑयल ले लेना है। मैं आपको दिखा भी देती हूँ, ये वाला ऑयल है जो आपने ले लेना है। तो साथ ही आपने कोई ये जो होती है रुई, ये वाली ले लें। कोई भी अच्छी सी रुई ले लेनी है आपने जो अच्छी हो, इस तरीके से, ठीक है ना। इसके ऊपर आपने कुछ यूँ करना है, आपने नीचे कोई अच्छी सी चीज़ रख लेनी है जो ठीक अच्छी चीज़ हो। उसको फिर आपने थोड़ा सा ऑयल निकालना है। यहाँ पे थोड़ा सा आपने बिल्कुल निकालना है। यहाँ पे फेंक लेती हूँ थोड़ा सा बिल्कुल, बस इतना सा, ठीक है, नज़र आ रहा होगा आपको। इतना सा मैंने ऑयल लिया है और इससे मैं सारे किटन्स के ना जो कान साफ़ करूँगी, ठीक है। 4 किटन्स और चारों के मैं साफ़ करने हैं आज मैंने कान। तो इसको आपने ना कुछ यूँ करके अपनी उंगली पे ब्लेड लेना है इस तरीके से, ठीक है। अब ये जा रही है यहाँ से, ओके। थोड़ा सा मैं नज़दीक कर लेती हूँ कैमरा ताकि आपके लिए भी आसानी हो और मेरे लिए भी। नीचे तक भी गया। अच्छा जी, फिर आपने इसको यूँ करके पकड़ना है किसी, क्योंकि स्ट्रे जो कैट्स होती हैं ना वो इजीली काबू आ जाती हैं एज़ कम्पेयर टू दूसरे जो कैटन्स होते हैं उनके मुकाबले में। आपने फिर यूँ करना है। ये देखें, ये देख रहे हैं आप कितना गंदा हुआ था, ठीक है। ये किटन है ना जो ये डल हुए थे बिल्कुल। तो मैंने कहा था कि इनका भी एक व्लॉग बना के इनके कान साफ़ करूँगी। ये अगर साफ़ ना करें तो ज़्यादा गंदे हो जाते हैं। ये इजीली करवा लेते हैं। अगर आपने ना ऑयल ज़रूर लगाना है। अगर आप ऑयल नहीं लगाएंगे तो ये इनके कान से मज़ीद ख़राब हो जाएंगे। इस ऑयल से कोई नुकसान भी नहीं होता, मीन्स के कुछ नुकसान नहीं। आपने दूसरा कोई ऑयल नहीं यूज़ करना, जो सरसों का ऑयल यूज़ कर लेते हैं वो भी नहीं आपने यूज़ करना। सिर्फ़ और सिर्फ ये वाला ऑयल यूज़ करना है। जो रिकमेंड कर रही हूँ मैं वही करना है, क्योंकि मुझे काफ़ी इसके बारे में गाइडनेस है, इसलिए मैं इससे कर रही हूँ। मैं यूँ नहीं आपके सामने बैठती, सारी गाइडनेस लेकर आपके सामने आती हूँ और बताती हूँ आपको। मैं इसके कान दिखाऊँगी भी आपको साफ़ करके। दूसरा भी मैंने नहीं साफ़ किया, सिर्फ ये वाला साफ़ किया, ठीक है। ये देखिएगा ज़रा, ये देखें, ठीक है। ये साफ़ मैंने किया। और दूसरे वाला देखिएगा ज़रा, ये देखें, ये देखें, ये भी मैंने साफ़ नहीं किया और ये हालात हैं इसके। मैं आपको साफ़ करके दिखा रही हूँ। ये बहुत इजी मेथड है। आप जो इतने इनके डॉक्टर्स के पास जाते हैं वो 5000 ईजीली लेते हैं। मैंने अपनी किट जब मैंने पहली दफ़ा रखी थी ना कैट्स, तब मैंने करवाए भी थे साफ़, ठीक है। मेरे फुल 5000 लगे थे इनको साफ़ करवाने में। ऐसे वो डल हो जाते हैं ना, उनसे कुछ कान साफ़ नहीं होते, क्योंकि छोटे छोटे किटन्स हैं, क्या ही कर सकते हैं ये खुद। तो इसलिए फिर मैंने ना उनसे करवा लिए। अब मुझे समझ लग गई ये कैसे करने हैं। आप भी ये वीडियो देख के कीजिएगा तो बहुत आसानी से आप कर लेंगे, ठीक है। ये स्ट्रे जो किटन्स होते हैं ना ये इजीली हैंड ओवर हो जाते हैं। पर्शियन किटन का इससे बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो मेरे हैंड में आता भी नहीं था और करवाता भी नहीं था। वो भी मेरे पास ही बैठी हुई है जिसके मैंने किए थे, ठीक है। चाहे तो आप अपने हैंड पर कुछ डाल भी सकते हैं। अगर आपने साबुन के साथ धोने हैं तो फिर बेशक कुछ ना भी डालिए, ठीक है। साफ़ में अच्छे से आपने इसको साफ़ करना है। आपको नज़र आ ही रहा होगा। ये देखिए मैं दिखाती हूँ आपको साफ़ करके ना, इजीली हो जाएगा। बेशक आप देख के ना भी करें तो कुछ भी नहीं होगा। देखिए इतना गंदा हो गया ये। और ये देखिएगा, ये अब है बिफ़ोर एंड आफ्टर मैं आपको दिखा रही हूँ। दोनों कान इसके माशाल्लाह से साफ़ हो गए हैं। ये एक छोटा सा व्लॉग था कान साफ़ करने कैसे करने हैं आपने। और उम्मीद है कि आपको ये आज का व्लॉग ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और मैं दोबारा बता देती हूँ कि ये वाला ऑयल है, ये वाला ऑयल, ठीक है। एक चीज़ आपको ये वाली चाहिए एंड सेकंड जो चीज़ है आपको रुई चाहिए। किसी भी अच्छी सी आपने रुई ले लेनी है जो सॉफ्ट सी हो और उसके साथ आप साफ़ इजीली कर सकते हैं। आज से मैं स्पेशल वीडियोस बनाया करूँगी, कुछ एमए व्लॉग्स नहीं बना दिया करूँगी। इसमें कोई ना कोई आगाही होगी आपके लिए, ऐसे व्लॉग्स बनाया करूँगी। ओके, जल्दी से सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को। अल्लाह हाफिज़।